العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. عزیز طلباء کرام، نور الاضاح کتاب الزکات کا یہ ساتواں سبق ہے جس کا آغاز ہو رہا ہے زکاۃ الزروع والثمار، ولوں اور پھلوں کی زکاۃ. پیچھے بتلایا گیا تھا کہ پانچ اجناس میں زکاۃ فرض ہوتی ہے، ان میں سے چوتھی جنس ہے زمین کی پیداوار، چاہے وہ غلوں کی شکل میں ہو یا پھلوں کی شکل میں ہو. ہر دو کا کیا نصاب ہے، کتنی مقدار نکالی جائے گی، وہ ساری تفصیلات آگے آ رہی ہیں. یہاں پر امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ اور ان کے صاحبین کے مابین اختلاف ہوا ہے. امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا مذہب یہ ہے کہ زمین سے پیدا ہونے والی ہر چیز میں زکاۃ ہے، خواہ وہ تھوڑی ہو یا زیادہ. یعنی امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نزدیک زمین کی پیداوار میں زکاۃ فرض ہونے کے لیے کوئی نصاب مقرر نہیں ہے، کم ہو یا زیادہ اس میں زکاۃ ہوگی. دوسری بات، امام صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ وہ پیداوار خواہ سال بھر باقی رہنے کی صلاحیت رکھتی ہو یا نہ رکھتی ہو، ہر دو صورت میں زکاۃ فرض ہوگی. گویا کہ امام صاحب کے نزدیک سال بھر باقی رہنا حوالان حول کا ہونا بھی شرط نہیں ہے، جبکہ صاحبین اس کے برعکس کہتے ہیں. ان کے نزدیک نصاب بھی مقرر ہے اور سال بھر باقی رہنے کی شرط بھی ہے. اب دیکھو، بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو سال بھر باقی نہیں رہتی، جیسے ترکاریاں ہیں، کھیرے، ککڑی، تربوز، لیمو، امرود، آم، اس طرح کی دسیوں چیزیں جو موسم میں آتی ہیں اور ختم ہو جاتی ہیں، تو ایسی چیزوں کے لیے کیا حکم ہے، ان پر زکاۃ ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ تو امام صاحب کے نزدیک ان پر زکاۃ فرض ہوگی اور صاحبین کے نزدیک زکاۃ نہیں ہوگی. اسی طریقے سے جو چیزیں زمین سے نکلتی ہیں ان میں سے کچھ کیلی ہوتی ہیں، ان کو ناپا جاتا ہے، ان کے پیمانے مقرر ہیں، جیسے غلے ہیں، ان غلوں کو ناپا جاتا ہے. تو اگر یہ چیزیں کیلی ہیں تو صاحبین فرماتے ہیں کہ ان کا نصاب پانچ وسق ہے، اور اگر کیلی نہیں ہے، ان کو ناپا نہیں جاتا، تو ان کا نصاب یہ ہے کہ پانچ وسق کی قیمت کو پہنچ جائے. اب وسق کیا ہے؟ تو وسق کی جمع ہے اوسق، اور یہ ایک پیمانہ ہے جس سے غلہ جات کو ناپا جاتا ہے. ایک سا 3 کلو کا ہوتا ہے، اور 60 سا کا ایک وسق ہوتا ہے. ایک سا 3 کلو کا اور 60 سا کا ایک وسق. آگے سا کی مقدار صدقۃ الفطر میں آئے گی. یہاں آپ سمجھ لیں کہ ایک وسق 60 سا کا ہوتا ہے. جب ایک وسق 60 سا کا ہوتا ہے تو 60 سا کے کلو کے حساب سے بنتے ہیں 191. جب ایک وسق کے 191 کلو ہوئے تو پانچ وسق کے ہوں گے 955. تو گویا کہ 955 کلو یہ ہے نصاب زکاۃ زمین کی پیداوار اور غلہ جات کے لیے. تو اگر کسی کی زمین کی پیداوار 955 کلو تک پہنچتی ہے یا اس سے زائد ہے تو اس پر زکاۃ ادا کرنا ہوگی، اور اگر 955 کلو سے کم ہے، تھوڑی بہت سبزی یا ترکاری یا کوئی چیز اس طرح کی اگتی ہے، تو اس پر زکاۃ نہیں ہوگی.
तो मुख्तसरन आपके सामने इमाम अबू हनीफ़ा और साहिबैन रहीमहुल्लाह के माबैन क्या इख्तिलाफ़ है उसको बतला दिया गया। अब इंशाअल्लाह आप तर्जमा मिलाने से इस इबारत को समझ पाएंगे। तो देखें, ज़हब अबू हनीफ़त रज़ियल्लाहु अन्हु इला अन्ना फ़ी कुल्ली शैइन तुम्बितुहुल अर्दु ज़कातन क़लीलन काना अव कसीरा। इमाम अबू हनीफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु का मज़हब ये है कि हर उस चीज़ में जो ज़मीन उगाए ज़कात फ़र्ज है, क़लीलन काना अव कसीरन, ख़ा वो थोड़ी हो या ज़्यादा, صالحاً للبقائي كالحبوب والقطن والزعفران أو غير صالح كالخضروات والفاكهة। खा वो बाकी रहने की सलाहियत रखती हो जैसे गल्ले, रुई और ज़ाफ़रान, या बाकी रहने की सलाहियत न रखती हो जैसे सब्ज़ियाँ और मेवे। وذهب أبو يوسف ومحمد إلى أنه لا تجب الزكاة فيما تنبته الأرض إلا بشرطين। और अबू यूसुफ़ और मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह का मज़हब ये है कि ज़मीन की पैदावार में ज़कात फ़र्ज़ नहीं होती मगर दो शर्तों के साथ। ज़मीन की पैदावार में दो शर्तों के साथ ज़कात वाजिब होती है। अलअव्वल अन यकून मिम्मा यबका सनतन। पहली शर्त ये है कि वो पैदावार उन चीज़ों में से हो जो साल भर बाकी रहती है। वसानी अयब लगन ख़ारिज निसाबन। दूसरी शर्त यह है कि ज़मीन से निकलने वाली चीज़ें ज़मीन की पैदावार निसाब को पहुँचती हो। व निसाब खमसतु अव सुकिन इनकान ख़ारिज मिम्मा युकालो। और निसाब पाँच वसक है, अगर ज़मीन की पैदावार कैली है, उन चीज़ों में से है जिन्हें कैल किया जाता है, नापा जाता है। अव अन तबलुगा कीमत खमसति अव सुकिन इनकान ख़ारिज मिम्मा ला युकाल। या उसकी कीमत पाँच वसक की कीमत को पहुँचती हो अगर पैदावार उन चीज़ों में से है जिन्हें कैल नहीं किया जाता, जिन्हें नहीं नापा जाता। वला युश्तरतु हवलानुल हौल इत्तिफाकन। और बिल इत्तिफाक हवलान हौल शर्त नहीं है, हौलान हौल शर्त नहीं है। लेकिन जो फतवा दिया जाता है उमूमन उस इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के कौल के मुताबिक, लिहाजा पाँच वसक को पहुंचना ज़रूरी नहीं है, कम हो कि ज़्यादा उसको उसकी ज़कात अदा करनी होगी। तो साहिबैन रहीमहुल्लाह का मज़हब भी ज़िक्र कर दिया गया और इमाम साहब का मज़हब भी ज़िक्र कर दिया गया, लेकिन मुफ्ता भी कौल यही है कि निसाब ज़रूरी नहीं है और साल गुज़रने की भी शर्त नहीं है। लिहाजा तमाम छोटी बड़ी चीज़ों में ज़कात होगी। इसी तरह अगर कोई खेती साल में दो मरतबा काश्त होती हो तो हर मरतबा पैदावार में औशर देना पड़ेगा। दरख्तों के जो फल हैं तो उमूमन दरख्तों में साल में एक ही मरतबा फल आते हैं सिवाय अमरूद के, अमरूद में दो मरतबा फल आते हैं, बकिया तमाम दरख्तों में एक मरतबा फल आते हैं। तो अगर बिलफर्ज दरख्तों में साल में दो मरतबा फल आए तो दो मरतबा उश्र अदा करना पड़ेगा। तो मालूम हुआ कि फतवा इमाम अबू हनीफ़ा रहमतुल्लाह अलैह के मसलक पर है, उनके कौल पर है। आगे कुछ और मसाइल ज़िक्र किए जा रहे हैं। वत्तफ़क़ु अला अन्ना ज़ुरू व सिमारा इन कानत तुस्का अक्सर अलआमी बिमा इस समाई औ बिस्सैही फ़फ़ीहा अलउश्र। अब कोई आदमी ज़मीन में पैदावार उगाता है, गल्ला बोता है, इसी तरह फल मेवे वगैरह उगाता है, तो देखा जाएगा कि इस आदमी की ज़मीन की जो पैदावार है उसकी सिंचाई और आबपाशी कैसे होती है। अगर साल का अक्सर हिस्सा आसमान के पानी से, बारिश के पानी से, या ज़मीन में जो नदी नाले के जारी पानी है उनसे उसकी सिंचाई होती है, उसको बहुत ज़्यादा मेहनत सर्फ़ नहीं करनी पड़ती, तो उसमें उश्र वाजिब होगा।
यानी किसी शख्स ने अपनी खेती को खुद पानी नहीं दिया बल्कि कुदरती तौर पर बारिश के पानी से उसकी सिंचाई होती रही, या उसकी खेती में कोई नहर जारी है तो उस जारी पानी से उसकी सिंचाई होती रही, तो उसको ओश्र देना पड़ेगा। यानी उसमें उसकी ज़मीन से अगर 10 मन गल्ला निकला है तो 1 मन गल्ला देना पड़ेगा, ओश्र देना पड़ेगा। 20 मन है तो 2 मन, इसी तरीके से चलते रहें। और अगर उसकी ज़मीन की सिंचाई आसमान के पानी से या जारी पानी से नहीं हुई बल्कि उसके पीछे उसको मेहनत करनी पड़ी है, राहट से उसने पानी दिया है, डोल से पानी दिया है, मोल से पानी दिया है, तो ऐसी सूरत में 10वां हिस्सा फ़र्ज़ नहीं होगा बल्कि 20वां हिस्सा होगा। यानी 10 मन से आधा मन देगा, या उसकी मेहनत की बिना पर उसने जो उस पर खर्च किया है उसकी बिना पर उससे लिया जाने वाला जो हिस्सा है उसको कम कर दिया गया। तो आसमान के पानी से, नदी नाले के जारी पानी से उसकी ज़मीन की सिंचाई हुई है, आबपाशी हुई है, तो उश्र देगा 10 मन में से 1 मन, और अगर ख़ुद उसने पानी लगाया है तो 20वां हिस्सा देगा, यानी 10 मन में से आधा मन। यही मसला यहाँ पर ज़िक्र कर रहे हैं। واتفقوا على ان الزروع والثمار ان كانت تسقى اكثر العام بماء السماء او بالسيح ففيها العشر۔ اور اس بات پر بھی اتفاق ہے کہ غلے اور پھل اگر سال کا اکثر حصہ آسمان کے پانی سے، بارش کے پانی سے سینچے جاتے ہیں یا جاری پانی سے، سیح جاری پانی، یا جاری پانی سے سینچے جاتے ہیں تو ان میں عشر فرض ہے۔ وَإِنْ كَانَتْ تُسْقَى أَكْثَرَ الْعَامِ بِدُولَابٍ أَوْ ثَانِيَةٍ أَوْ غَرْبٍ فَفِيهَا نِصْفُ الْعُشْرِ مِنْ جَمِيعِ الْخَارِجِ۔ اور اگر سال کا اکثر حصہ دولاب سے یا رہٹ سے یا بڑے ڈول سے سینچا جاتا ہے تو اس میں نصف عشر واجب ہوگا پوری پیداوار میں سے۔ دولاب یہ بھی رہٹ کی طرح ہے، اردو میں بھی اس کو دولاب कहा जाता है، एक तरह की राहट है۔ सानिया ये भी राहट को कहा जाता है، और गर्ब बड़े डोल को कहा जाता है۔ ये देखो सानिया राहट، इस तरह से पानी निकाला जाता है، बसा औकात उसके इर्द गिर्द बैल घूमते हैं और वो पानी निकालते हैं۔ इसी तरह राहट की एक शक्ल ये देख ले، इस तरह पानी निकाला जाता है और सिंचाई और आबपाशी की जाती है۔ लेकिन याद रखें यही राहट और दुलाब और डोल मकसूद नहीं है، बल्कि असल मकसूद ये है कि उसकी मेहनत۔ आज के दौर में मोटर के ज़रिए पानी लगाया जाता है तो बिजली का जो पूरा खर्च है उसका، उसकी मेहनत है۔ मॉल वगैरह के ज़रिए पानी लगाया जाता है तो आज के ज़माने में ये चीज़ें भी शुमार होंगी۔ तो अगर वो शख्स मोटर के ज़रिए पानी लगा रहा है तो ऐसी सूरत में उसको निस्फ़े उश्र देना पड़ेगा، 20वां हिस्सा۔ आगे 5वीं जिन्स रिकाज के मसाइल बयान कर रहे हैं، रिकाज की ख़ुद तारीफ भी करेंगे और बतलाएंगे कि रिकाज में क्या फ़र्ज़ है۔ फरमाते वहीदा वजद मुस्लिमुन अव ज़िम्मीयुन फ़ी अर्दिल खराजी अविल उश्री मादिनन कज़्ज़हबी वल फ़िद्दती वल रसास۔ जब कोई मुसलमान या ज़िम्मी खराजी या उश्री ज़मीन में कोई मादिन पाए जैसे सोना चांदी और सीसा، सबसे पहले ये समझ ले कि ज़मीनें दो तरह की होती है، कुछ ज़मीनें उश्री होती हैं और कुछ ज़मीन खराजी होती हैं۔ ऊपर जो पैदावार के मसाइल गुज़रे हैं उनमें भी उश्री और खराजी ज़मीन का मसला आएगा۔
उश्र जो वाजिब होता है वो उश्री ज़मीन में होता है, खराजी ज़मीन में उश्र वाजिब नहीं होता। अब उश्री ज़मीन क्या होती है, खराजी ज़मीन क्या होती है, तो इस्लामी फतह के वक्त से जो ज़मीन नस्लन बाद नस्लिन नस्ल दर नस्ल मुसलमानों के पास चली आ रही है वो उश्री ज़मीन है। फतह इस्लामी के वक्त से जो ज़मीन नस्ल दर नस्ल मुसलमानों के पास आ रही है वो ज़मीन उश्री है, उसमें ज़कात है। और जो ज़मीन किसी काफिर से किसी मुसलमान ने ली है या फतह के बाद बीच में काफिर उस ज़मीन पर काबिज़ हुआ है, उसकी मिल्कियत में वो ज़मीन आई है, तो वो खराजी ज़मीन है। अब हिंदुस्तान की ज़मीनों के सिलसिले में क्या है, तो इस सिलसिले में उलमा का लंबा चौड़ा इख्तिलाफ़ है, लेकिन हासिल उसका ये है कि हिंदुस्तान की कुछ ज़मीनें उश्री हैं और कुछ ज़मीनें खराजी हैं। अब देखा जाए जो ज़मीनें नस्ल दर नस्ल मुसलमानों के पास हैं तो एहतियात यही है कि उनमें उश्र निकाला जाए, और जो ज़मीनें मुसलमान ने किसी काफिर से ली है उसमें उश्र नहीं है। दरअसल उश्र में ज़कात है और ज़कात एक इबादत है, और ये मुसलमानों की ज़मीन पर लागू होगी, ज़िम्मी और काफिरों की ज़मीन में इबादत का ये पहलू नहीं होगा। तो हिंदुस्तान में मुसलमानों के पास जो ज़मीनें हैं वो देख लें कि उनके पास ये ज़मीन कितनी नस्ल से मुसलमानों के पास चली आ रही है। अगर फतह इस्लामी के वक्त से वो मुसलमानों के पास से है तो उश्री है, और अगर अभी माजी करीब में किसी काफिर से ख़रीदी गई है तो वो खराजी ज़मीन है। और अगर कुछ मालूम ना हो कि ये उश्री है या खराजी है तो एहतियात इसी में है कि उश्र निकाला जाए। तो बहरहाल ज़मीन की पैदावार और गल्लाजात में भी उश्री और खराजी का फ़र्क पड़ेगा, और यहाँ पर भी इन्होंने ये बहस छेड़ी है कि किसी मुसलमान या ज़िम्मी ने खराजी ज़मीन में या उश्री ज़मीन में, यहाँ पर आम है खराजी ज़मीन हो या उश्री ज़मीन हो, कोई सी भी ज़मीन हो, मुसलमान ने पाया या ज़िम्मी ने पाया, क्या पाया, मादिन, कोई धात पाई, ज़मीन के अंदर कोई ख़जाना पाया, खा वो सोने का हो या चांदी का हो या शीशे का हो। अब ज़मीन के अंदर जो ख़ज़ाना मिला है, जो रिकाज मिला है, इसकी दो शक्लें हो सकती हैं, या तो कुदरती तौर पर पहले से उसी ज़मीन में वो सोना या चांदी है, या ये कि अहले इस्लाम से पहले ज़माने जाहिलियत के लोगों ने, फतह इस्लामी से पहले काफिरों ने उस ज़मीन में गड़ा करके वो सोना और चांदी गाड़ा था। हर दो सूरत में उसको रिकाज कहा जाएगा। हाँ, वो कुदरती तौर पर ज़मीन में पैदा हुआ, किसी मुसलमान या ज़िम्मी को मिला, या किसी ने किसी ज़माने में उसे ज़मीन में गाड़ा था, तो हर दो सूरत में उसको रिकाज कहा जाएगा, और सिर्फ़ उस पर इत्तला पाने से ही खुम्स वाजिब होगा, यानी कि उसको निकाल लिया फिर नापा तोला गया और उसके बाद जाके, नहीं, सिर्फ इत्तला मिली कि इस ज़मीन में एक ख़ज़ाना है जो कुदरती तौर पर है या किसी काफिर ने उसको ज़मीन में गाड़ा था, तो अगर उस पर मुत्तले हो गया, और ये दारुल इस्लाम की बात है, इस्लामी मुल्क की बात है, तो उसमें खुम्स वाजिब होगा, यानी पांचवा हिस्सा। अगर वो सोना 100 ग्राम है तो 100 ग्राम का जो पांचवा हिस्सा आएगा वो उसके ज़िम्मे देना होगा। तो जितना भी हो, थोड़ा हो या ज़्यादा, उसमें पांचवा हिस्सा, पांच में उसको तकसीम कर लिया जाए तो पांचवा हिस्सा उसके ज़िम्मे आएगा। तो 100 का पांचवा हिस्सा 20 है, यानी 20 ग्राम उसको देना पड़ेगा। फिर आगे इसको क्या किया जाएगा, रिकाज का मसरफ क्या है, तो कहा कि जंग के जो गनाइम है, जंग से हासिल होने वाले जो गनीमत के अमवाल में, उनमें उसको मिला दिया जाएगा, तो मुल्क के मसालेह आम्मा में इस्तेमाल किया जाएगा। गनीमतों को जिस तरह फ़ौजियों में तकसीम किया जाता है, हथियार ख़रीदे जाते हैं, मुल्क की तामीर और तरक्की के लिए उनको इस्तेमाल किया जाता है, तो इस रिकाज को भी उसी हिस्से में डाला जाएगा। ये फ़ुकरा और मिस्कीनों के साथ ख़ास नहीं है,
इसीलिए ज़िम्मी से भी लिया जाएगा। अगर ये ज़कात की तरह फ़ुकरा और मसाकीन को देना होता तो ज़िम्मियों से न लिया जाता। तो ये रिकाज की मुख्तसर तफसील आपके सामने पेश की गई। इसी ज़िमन में खराजी और उशरी ज़मीन के बारे में भी मैंने बतलाया है, तो आप इसको समझने की कोशिश करें। अब तर्जमा देख लें। अर रिकाज वइदा वजद मुस्लिमुन औ ज़िम्मियुन, जब कोई मुसलमान या ज़िम्मी, ज़िम्मी उस काफिर को कहा जाता है जो इस्लामी मुल्क में वीज़ा लेकर रह रहा हो। वइदा वजद मुस्लिमुन औ ज़िम्मियुन फ़ी अर्दिल खराजी विल उशरी मादिनन कज़्ज़हबी वल फ़िद्दति वर रसाज, जब कोई मुसलमान या ज़िम्मी खराजी या उशरी ज़मीन में कोई मादिन, कोई कान पाए, जैसे सोना, चांदी और सीसा, सीसा भी एक धात होता है। सवाउन अवजदहु अला हालतिही तबीईयति अम कान मिम्मा दफनहु अहलुल जाहिलिया, खा उसने उसे अपनी तबीई हालत पर पाया, फितरी और कुदरती हालत पर पाया हो, या ये उन चीज़ों में से हो जिन्हें जाहिलियत के ज़माने के लोगों ने दफन किया हो, जाहिलियत वालों ने दफन किया हो, इस्लामी फतह से पहले वाले काफिरों ने दफन किया हो। फहादल मादिनु युसम्मा रिकाजन, तो इस मादिन और इस धात को रिकाज कहा जाएगा। वयजिबु फिर रिकाजिल खुम्सु बिमुजर्रदिल उसूरि अलैह, रिकाज में फ़कत उस पर मुत्तले होने से ही खुम्स वाजिब हो जाएगा। बिमुजर्रदिल उसूरि अलैह, फ़कत उस पर मुत्तले होने से ही खुम्स वाजिब हो जाएगा। अब उसका मसरफ़ बयान कर रहे हैं। वयुदम्मु मा युहस्सलु मिनर रिकाज़ी इला गनाइमिल हर्ब, रिकाज से हासिल होने वाले माल को जंग की गनीमतों के साथ मिलाया जाएगा। रिकाज से हासिल होने वाले माल को जंग की गनीमतों के साथ मिलाया जाएगा। वयुवज़्ज़ु फिल मसालिहिल आम्मत लिद्दौला, और मुल्क के मसालिह आम्मा के लिए तकसीम किया जाएगा। मसालिह आम्मा, आम लोगों के फ़ायदे के लिए जो काम किए जाते हैं, सड़कें बनाना, पुल बनाना, हथियार वगैरह ख़रीदना। वला यख्तस्सु बिहिल फ़ुक़रा वल मसाकीन व बक़ियतु मसारिफ़ ज़का, और ये फ़ुक़रा व मसाकीन और बाकी मसारिफ़ ज़कात के साथ ख़ास नहीं होगा। तो इस तरीके से हमने जिन पांच जिन्सों में ज़कात फ़र्ज़ होती है उनको तफसील से पढ़ लिया। आगे हम इंशाअल्लाह मसारिफ़ ज़कात को पढ़ने की कोशिश करेंगे। वसल्लल्लाहु वसल्लम अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम, ला तंसौ الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.